हेलो एंड वेलकम दोस्तों आप लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम सीखेंगे कि आपके अगर फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है, अगर आप वीडियो देखते हैं और आपके फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है तो उसको कैसे ठीक करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम 2-3 स्टेप बताएंगे, 2-3 सेटिंग बताएंगे जिसकी मदद से आपके फ़ोन का जो साउंड है वो पहले जैसे आने लगेगा। तो फ्रेंड्स क्या होता है कि आपके फ़ोन में अगर पानी चला जाता है या फ्रेंड्स किसी कारणवश आपके फ़ोन की आवाज़ है वो आनाई बंद हो जाती है, तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो की मदद से सीख पाएंगे। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे सबसे पहला सेटिंग है यहाँ पे आपको बहुत सिंपल है। ठीक है, सबसे पहले क्या करना है, अपने फ़ोन को ऑन ऑफ कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पता नहीं है कि मेरे फ़ोन में यहाँ पे क्या बीमारी चल रहा है, तो सबसे पहला सेटिंग है जिसके जरिए आपका फ़ोन कहीं ठीक हो जाए। ठीक है, आपका फ़ोन का आवाज़ है जो यहाँ पे से आने लगे, तो पहला सेटिंग है अपने फ़ोन का रीस्टार्ट कर लीजिएगा। ठीक है, ये पहला सेटिंग है। अगर इस सेटिंग के बाद आपके फ़ोन का आवाज़ आने लगता है तो बहुत बढ़िया बात है, और अगर फ्रेंड्स इस सेटिंग के बाद भी आपके फ़ोन का आवाज़ नहीं आता है तो आपको इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखना है। तो फ्रेंड्स पहला सेटिंग हम यहाँ पे कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपने मोबाइल को यहाँ पे रीस्टार्ट कर रहा हूँ। दोस्तों मेरा फ़ोन यहाँ पे ऑन हो चुका है। यहाँ पे मैंने फर्स्ट सेटिंग यहाँ पे अप्लाई कर दिया हूँ, और फिर से यहाँ पे मैं वीडियो चला कर देखूँगा। अगर फ्रेंड्स मेरे वीडियो में आवाज़ आने लगेगा तो मैं समझ जाऊँगा कि मेरे फ़ोन में कुछ खराबी नहीं था, और यहाँ पे कुछ कारणवश यहाँ पे आवाज़ नहीं आ रहा था जो ऑन ऑफ करने के बाद आने लगा है। तो फ्रेंड्स ये फर्स्ट सेटिंग हो गया, और यहाँ पे चलिए हम यूट्यूब में एक गाना चला कर देखते हैं कि यहाँ पे मेरे फ़ोन में आवाज़ आ रहा है कि नहीं। अगर आ गया फ्रेंड्स तो अच्छी बात है, और अगर आपके फ़ोन में इस तरह से आप चलाइएगा और साउंड आ जाएगा तो आपको यहाँ पे अलग सेटिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए यहाँ से हम देख लेते चला कर। तो फ्रेंड्स यहाँ से पहले हम देख लेते हैं चला कर कि इसमें साउंड आ रहा है कि नहीं। ठीक है, यहाँ पे फुल साउंड कर देते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वीडियो चल रहा है लेकिन साउंड के नाम पर कुछ नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स ये फर्स्ट सेटिंग हो गया। अगर फ्रेंड्स आपके फ़ोन में फर्स्ट सेटिंग के बाद आवाज़ आ जाता है तो आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो चलिए यहाँ पे हम सेकेंड सेटिंग बताएंगे। तो सेकेंड सेटिंग है फ्रेंड्स, यहाँ पे देख लीजिए। ठीक है, यहाँ पे यूट्यूब हम चला दिए, इस तरह से यहाँ पे यूट्यूब चल रहा है। ठीक है, ये चल रहा है। उसके बाद यहाँ पे आपको साउंड पर क्लिक करना है। ठीक है, साउंड पर क्लिक कीजिएगा तो नीचे की तरफ आप यहाँ पे देखिएगा तो थ्री डॉट यहाँ पे दिखाई दे देगा। ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स अगर आप यूट्यूब में है तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यूट्यूब पर मेरे आवाज़ है वो 0 है, तो इसको बढ़ा कर देखेंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम इसको बढ़ा रहे हैं तो यहाँ पे साउंड आना स्टार्ट हो गया। तो फ्रेंड्स ये दूसरा सेटिंग है, आप इस ट्रिक के जरिए आप अपने फ़ोन के साउंड को ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं ये बजने लगा है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो अगर फ्रेंड्स आपके फ़ोन में ये सेटिंग ख़राब था आप इस सेटिंग को ऑन कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे फ़ोन में तो साउंड आने लगा, लेकिन फ्रेंड्स आपका फ़ोन अगर इस सेटिंग के बावजूद भी ठीक नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे तीसरे सेटिंग करना है। ठीक है, तीसरा सेटिंग है फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे अपने मोबाइल के सेटिंग में आना है। ठीक है, चलिए यहाँ से मोबाइल के सेटिंग में आ जाते हैं। सेटिंग में आने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। ठीक है, नीचे की तरफ स्क्रॉल करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे एक सेटिंग मिल जाएगा सिस्टम का। आप देख सकते हैं यहाँ पे सिस्टम का सेटिंग है, इस पर क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे हम रीसेट का सेटिंग एक खोजना है। आप यहाँ पे सर्च बार में भी सर्च करके खोज सकते हैं, या फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे रीसेट का ऑप्शन एक मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे रीसेट और सेटिंग है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से रीसेट फुल सेटिंग यहाँ पे क्लिक कर देना है। और फ्रेंड्स आपको यहाँ पे रीसेट कीजिएगा तो आपको एक पासवर्ड मांगेगा जो आप फ़ोन में दिए रहते हैं, उसके बाद आपका फ़ोन यहाँ पे रीसेट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स 100% गारंटी है कि आपके फ़ोन में यहाँ पे आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे हम झूठ नहीं बोलते हैं, ये सेटिंग मैंने करके देखा हुआ हूँ, इसीलिए आपको मैं बता रहा हूँ। तो फ्रेंड्स ये सेटिंग आप करके देखिए, अगर आवाज़ नहीं आएगा तो फिर मुझे यहाँ पे कमेंट में बताना। ठीक है, तो फ्रेंड्स इन 3 सेटिंग के मदद से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को पहले ऐसा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जो बताइएगा, और मिलेंगे फ्रेंड्स अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।